नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट डॉक्टर ए.के. भारद्वाज, मास्टर फिजियोथेरेपिस्ट और आयुर्वेदिक हर्ब एक्सपर्ट। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं सब अच्छे हैं। आज एक बात करेंगे बहुत कॉमन प्रॉब्लम जो खासकर दिल्ली जैसे शहर और जितने भी मेट्रो सिटीज़ हैं उनमें बढ़ रही है। जैसे पॉल्यूशन से होने वाली बहुत सारी प्रॉब्लम्स, उनमें एक मेजर प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा थ्रोट इन्फेक्शन हो रहा है, इरिटेशन हो रही है, खांसी जैसी समस्या हो रही है और कई बार सांस लेने में भी लोगों को दिक्कत आ रही है। और जो लोग अस्थमैटिक हैं उनको और भी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो इसके लिए आयुर्वेद में एक बहुत ही अच्छा नुस्खा है, तो मैं आज आपको नुस्खा बताता हूँ और उसका इस्तेमाल कीजिए। तो शुरू हो जाइए पेन और कॉपी लेकर लिखने के लिए। आपको क्या करना है, आपको लेनी है कुछ जड़ी बूटियां जिसमें है छोटी पीपर मूल, सौंठ, काली मिर्च, बच, सौंठ, काली मिर्च, पीपर मूल, छोटी पीपर, बच। इन सबको समान मात्रा में लेकर अच्छी तरह कूट के पीसना है और थोड़ा बारीक चूर्ण बनाकर शहद के साथ सुबह और शाम लेना है। 21 दिन तक लगातार लीजिए और मिरेकल जो होगा इससे उसका हमें जरूर रिप्लाई कीजिए। आपको थ्रोट इन्फेक्शन, अस्थमा और खांसी से तो राहत मिलेगी ही, साथ में आपकी इम्यूनिटी और शरीर के अंदर थोड़ी सी ताकत भी जरूर बढ़ेगी। तो कीजिए इस्तेमाल 21 दिन तक। उसके बाद फिर मिलेंगे एक नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आशा करता हूँ आप स्वस्थ रहेंगे।